तो मेरे बुजुर्ग मौलान मोहम्मद यूसु अरम्दुल्ला फरमाते थे कि किलमा कहम की जिम्मेदारियां हैं वही मुझे आपसे रद्द करनी है आपको तकरीन नहीं सुनानी है कि किराम की जिम्मेदारी है ये क्या जिम्मेदारी है कि राम की जिम्मेदारी ये है कि वो उलमा तैयार करें क्या करें उलमा तैयार करें हुकूमतें डॉक्टर तैयार करती हैं वकला तैयार करती हैं इंजीनियर तैयार करती हैं दुनिया हाँ मुल्क की तामीर के लिए चाहिए लोग वकला होने चाहिए इंजीनियर होने चाहिए अच्छे डॉक्टर होने चाहिए अगर मुल्क में नहीं तो उनको बाहर भेजती है फिर वहां से वो रिटर्न होकर आते हैं क्यों ये जरूरत है मुल्क की तामीर के लिए ऐसे ही दीन की तामीर के लिए कि दीन की तामीर के लिए की जरूरत है हाँ कि जो उस फरू से वाकिफ होकर के हर जमाने के हालात के हिसाब से उम्म की रहबरी करे मसाइल पेश आएंगे नए नए जी हाँ तो नए नए मसाइल में उनकी रहबरी करे कि अब क्या करें पहले हवाई जहाज नहीं था लोग ऊँटों पर सफर करते थे या पानी का सफर करते थे अभी आ गया तो मसाइल खड़े हो गए जी हाँ तो पूछेंगे वमाय क्राम आप कैसे नमाजें पढ़े आप कैसे सफर करें जी हाँ तो फरमा देते कराम की जिम्मेदारी है किमा तैयार करें लोगों को इल्म दें जैसे साहबा कराम ने खुद सल्लासम से इल्म लिया और गहरा इल्म लिया सतही नहीं गहरा इम लिया तो गहरा इलम लेकर फिर लोगों को दिया यानी तबके को दिया बाल काटने वाले को बाल काटने वाले की शरियत मालूम थी कि बाल काटने की क्या शरीयत है हाँ ऐसा हर धंधे वाले को अपने धंधे की शरियत उन्होंने मालूम कराई जी हां उनके गुलाम उनके नौकर वो भी आलिम हो गए उनकी सोहबत में हाँ है गुलाम खादिम लेकिन खादिम फकत खिदमत के लिए नहीं बल्कि खादिम को अपना इलम दिया अपनी सोहबत में रखकर हमारी सोहबत में रखकर देखो और न जाने तो पूछो इतने अब्बास दफा गुसल कर रहे थे तो उन, उनका एक तफर था कि वो सात मतलब धोते थे हम तो वैसे तो तीन मतबा है तफरुदात होते है के। तो वो लम तो सात मतबत होते तो एक दफर भूल हो गई कुशल करने बैठे तो उनके खातिम खड़े थे कि मैंने कितने मतलब धोया था मैंने तो ध्यान नहीं दिया कि आपने कितने धोया तो तम भी की तो ये खड़ा इसलिए किया था कि तू देखे कि हम कैसा करते हैं तो अपने खादिमों को अपने गुलामों को कि अपने इलम देते थे हाँ। इसकी वजह से हर तबके को अपना इलम मिला हाँ ताजिरों के बाद तजारत कालम होता था जी हाँ जमींदार का कलम होता था तो हजार फरमाते रहे तो की जिम्मेदारी है कि उलमा तैयार करें हाँ ताकि हर जगह रास्ता बताने वाले मिले लोगों को मसाइल पेश आएंगे दिन पर अमल करने की वजह से आजकल तो हमारा अमल छूट गया है उम्मत का इसलिए वो पूछने नहीं आते अपनी दुनिया के मामले में पूछने आते वकीलों से पूछते हैं इस... क्या नहीं पूछ कि उनसे दिन छूट गया है हाँ। तो जिम्मेदारी बताई कि वो ओलमा तैयार करें ताकि ये तासत चलती रहे हाँ। जहालत पर जिंदगी ना आवे जाहिलियत को हजू सल्लम ने काटा है जाहिलियत खत्म हो गई जाहिलियत के असरात खत्म हो गए आप सल्लाम की मेहनत से आपकी दावत से आपकी तालीम तलब से हो वही जिम्मेदारी भाई तो फरमाया उल्मा, कि उल्मा की जिम्मेदारी है कि वो उलमा तैयार करें और दूसरी जिम्मेदारी, कि दूसरी जिम्मेदारी उलमा की यह है कि वो तबको दें ताजरों के पास ताजर का इलम पहुंचे जमींदारों के पास जमींदार का इलम पहुंचे इस तरह हर तबके के पास उसके तबके का वो पहुंचे उसको ताकि वो अपने तबके में अपनी जहालत से अपनी जिंदगी न गुजारे बल्कि हक अदा करे अल्लाह का हो मखलूक का हो जी हाँ अदा करके हक करें तबकात को इलम देना ये जिम्मेदारी ताकि कोई भी तबका जहालत से अपना अपना काम न करे ये फरमाते जिम्मेदारी है तो तबकात को इलम देने की क्या सूरत है एक तो यह है कि भाई उनको लिख करके दे दिया ये भी सही है लेकिन ये चीज कमजोर पड़ेगी हाँ असल इलम देने की लाइन ये है कि पहले उसकी तलब पैदा कराई जाए दुनिया में जितनी चीजें नई नई पैदा होती है पहले लोगों में उसकी तलब उसका शौक पैदा कराया जाता है फिर लोग उसको लेते हैं अंधे बन करके लेते हैं तलब की वजह से हाँ अगर उनके पास नकद नहीं होता तो वो उधार लेते हैं पैसे थोड़े है तो किस्तों पर लेते हैं ऐसी दुनिया में क्यों कि इनकी तलब पैदा हो गई हाँ इसलिए एक काम दीन का बड़ा यह है कि उम्मत में दीन की तलब पैदा कराई जाए बेतलबी में कोई चीज दे दी गई तो कदर नहीं होगी हाँ जैसे कि आदमी शिकम शेयर है अब उसको खाना दो तो वो खाना उसके लिए बोझ है क्योंकि मैं तो खा चुका हूं मुझे हाजत नहीं है हाँ, हाँ हाजत वाले को दो तो उसकी हाजत पूरी हो जाएगी क्योंकि उसको तलब है तो दीन में भी मेरे बुजुर्ग को ये बात है कि उम्मत में दीन की तलब पैदा कराई जाए और ये यकीन बनाया जाए कि अल्लाह के दीन के बगैर किसी शोबे में भी कामयाबी नहीं है और न दुनिया में कामयाबी है न आखिरत में कामयाबी है ये यकीन उम्मत में आवे बगैर दीन के अल्लाह किसी को भी कामयाब नहीं करेगा और दीन के बगैर कोई और दीन के साथ कोई नाम नहीं होगा जो ला इलाहा इल्लल्लाह की बात है वो एक अल्लाह है उसके हाथ में सब कुछ है उसी के रास्ते से कामयाबी मिलेगी उसी के एक तो ही यकीन उम्मत में आवे दूसरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के बगैर कोई लाइन भी अल्लाह तक नहीं पहुंचाएगी कामयाबी तक नहीं पहुंचाएगी इसका यकीन आवे और यकीन आने की वजह से फिर इसके अंदर तलब पैदा होगी कि जब यह बात है तो फिर इन चीजों को हासिल करना चाहिए ईमान को हासिल करना चाहिए इलम को हासिल करना चाहिए तरीकों को हासिल करना चाहिए इसलिए अल्लाह ताला ने नबियों को दावत के साथ भेजा कि दावत की यही गरज होती है कि बेतलबों में तलब पैदा कराओ इसलिए अल्लाह ताला सबसे पहले फजाइल का इल्म नाजिल करते हैं फजाइल का इल्म पहले आता है आयशा सिद्दीका फरमाती थी रबी अल्लाह ना कि अगर अल्लाह ताला पहले से ये बताता कि देखो शराब हराम है जीना हराम है तो कोई भी नहीं छोड़ता उनमें छोड़ने की ताकत ही नहीं थी बल्कि उसके नुकसान बताए उसके नफे बताए उसके छोड़ने की बरकतें बताई और उसकी मेहनत हुई अब इस पैदा हो गई कि छोड़ने की चीजें छूट गई और लेने की चीजें ले ली ये मिजाज है कि नफा नुकसान सामने आवे उसकी फिजा बने उसका माहौल बने कि फिर लोगों के लिए लेना भी आसान हो जाएगा लेने की चीज छोड़ने की छोड़ना भी आसान हो जाएगा इसलिए दावत की मेहनत आई कि।, कि दावत की मेहनत में यही समझाया जा जाता है नफा क्या है नुकसान क्या है कामयाबी क्या है नाकामी क्या है तरीके में कामयाबी है तरीके छोड़ने में नाकामी है इसकी मेहनत इसका नफा नुकसान इसके फजाइल इसके न होने के नुकसान एक मुद्दत तक ये भी सिलसिला चला ईमान यकीन का हाँ तो तलब पैदा करने के लिए अल्लाह ताला फजाइल का इलम नाजिल करता था वो फजाइल बताते बरकतें बताते दूसरी चीज तलब पैदा करने के लिए तलब पैदा करने के लिए अम्बिया के के अखलाक होते थे लोगों के साथ उनके अखलाक उनके अखलाक की वजह से लोग उनसे मानूस हो जाते थे उनसे करीब हो जाते थे उन पर एतम हो जाता था ये वो लोगों लोगों की खिदमतें करते थे मुसा सरम खिदमत मुसाउन मिसर से बागे हैं फिर उनके दर से मदियन पर गुजर हुआ तो वहां दो लड़कियां जो अपने बकरियां लेकर खड़ी थी वो पानी नहीं पिला रही थी पूछ अब पानी क्यों नहीं पिला रही क्या अभी तो ये मर्द लोग पानी पिला रहे हैं जब वो हट जाएंगे तब पिलाएंगे तो तुम्हारे साथ कोई मर्द क्यों नहीं है कि हमारे अब्बा बहुत बूढ़े हो गए हैं वो नहीं आ सकते इसलिए ये काम हमारे जिम्मे में हाँ तो ये मालूम है कि ये खिदमत की मोहताज है कोई पहचान नहीं कुछ नहीं परदेसी आदमी रास्ता बुला हुआ वो तो फौरन मुशा सलाह ने जगह करके पानी खींच करके उनके बकरियों को पानी पिला दिया वो पानी पिला करके दरक के नीचे जाके बैठ गया कुछ नहीं कहा क्या बात खिदमत अखलाक कहलाते परदेश आदमी है परदेश में खिदमत कर रहा हम्बिया के राम के अखलाक लोगों में तलब पैदा कराने के लिए फजाइल कालम होता है और अखलाक होते हैं हाँ लोगों के साथ क्या मामला करना इनसे लोगों में तलब आती है एतम पैदा होता है फिर वो बात कबूल करते हैं दावत में यही बात है कि इसकी मेहनत अल्लाह के हुक्मों के कामयाबी के लिए मेहनत की जाए उसके फजाइल भी आयन किए जाए और लोगों के साथ कि लोगों के साथ अखलाक से तहमुल से सबर व शबाज से मामला किया जाए तो फिर लोगों में धीरे धीरे तलब आती है आज यही बात हुई कि अल्हमदल्ला एक मेहनत चली उस इसी में रुखी मेहनत चली हाँ। और इस मेहनत की वजह से अब लोगों में इस तदाद आई अल्हमदल्ला शोबों में तबकों में दीन आना शुरू हो गया कि पहले कोई तलब नहीं थी कोई तलब नहीं थी पहले बल्कि बोझ था मस्जिदें वीरान थी अब तलब लोगों में आई तो सबसे पहले इबादत जिंदा हुई नमाजी पढ़ गए यही यही है कि जब मेहनत होगी थी इनकी दावत की तो इबादत पहले जिंदा होगी क्योंकि ईमान तो मौजूद है ये ईमान तकादा करेगा इबादत का तो इबादत आएगी फिर इबादत को सही करेंगे इम जिक्र के जरिए से तो मालियात का निजाम सही होगा कि अपने माल को कहाँ खर्च करना कहाँ नहीं खर्च करना यह सलाहियत पैदा होगी एक मेहनत अल्लाह ने दी है उसके असरा पड़े हैं हाँ और अलहमद उसका नफा कि उसमें दुनिया में उसका नफा सामना या जो आप हजार जानते हैं लेकिन अभी बहुत से इलाके ऐसे बाकी हैं कि वहां तक ये बात नहीं पहुंची या पहुंची है तो अभी अमल में नहीं आई अगर अमल में आई है तो बिल तक पूरे नहीं हुए इसलिए अभी काम बहुत बाकी है इसलिए कहा जाता है कि अहल इलम हजरा भी अपनी अपनी खिदमतों के साथ इस काम को शरीक करें जैसे और खिदमतें उनके साथ है ऐसे ही ये खिदमत भी है कि बेतलबों में हाँ, बेतलबों में तलब आ जाए कि यह बड़ी बात होगी जब उनमें तलब आएगी तो अपने तलब के मुताबिक अपने तलब से दीन लेंगे अपने यकीन से दीन लेंगे अपने यकीन से दीन का काम करेंगे कि बेतलबा में तलब पैदा करना ये पहला काम है हाँ कि कि वो इस कदर करेंगे इसको समझेंगे अगर चाहिए काम थोड़ा कठिन है हाँ क्योंकि एक तो उनमें तलब नहीं है हाँ और जो का दौर है इसलिए ऐसी जगह पर काम करना मेहनत मशक्कत है और है भी क्योंकि हक की इब्तदा नागवारियों से होती है ये कायदा है अल्लाह तला का कि हक़ की इब्तदा नागंवारी से होगी और इंतहा कामयाबियों से होगी इसलिए दीन की दावत में दीन के कामों में शुरू में नागवानी आती है लेकिन जब मेहनत होती है अल्लाह ताला नागवारी को आसानियों से बदलते हैं इसलिए अहले इलम के सामने ये तकाजा है कि बहुत बड़ी दुनिया अभी ऐसी है कि वो अल्लाह को आखिरत को नहीं जानते या है। जानते हैं तो भूले हुए हैं उनमें कोई कुछ तलब ही नहीं है इसलिए उनमें मेहनत करके उनको अल्लाह की कुदरत समझा कर अल्लाह की न्यामतें समझाकर अल्लाह के एहसानात बताकर उनकी तलब पैदा कराना और तलब पैदा करके उनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर डालना इसलिए वराम कराम से ये तकाजे हमारे बुजुर्ग करते हैं कि हजरात अपने अपनी खिदमतों के साथ ऐसी तरतीब बनाएं कि एक एक साल के लिए वो अल्लाह के रास्ते में निकल करके इस काम को करें और दूसरों से कराएं और उसे करने वाली तैयार करें तो ये आप हजरात से भी यही है मारूज है अब उसके लिए बताएं अपने आप को पेश करें